बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज एतवार के रोज़ 15 अगस्त मौसम की ताज़ा तरीन तफसीलात के मुताबिक कश्मीर, इस्लामाबाद, बालाई और वस्ती पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान बालाई पंजाब, बालाई और वस्ती खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में अचानक मकामात पर मूसलाधार बारिश भी मुतवक्के है, जबकि मुल्क के दीगर इलाके इस दौरान गर्म और मरतूब रहेंगे। बारिशें बरसाने वाला एक अच्छा सिस्टम इस वक्त पाकिस्तान पर मौजूद है, जो अगले 24 से 48 घंटों के दौरान बेशतर इलाकों में बारिशों का सबब बनेगा। तफसीलात के मुताबिक आज इतवार के रोज़ सुबह पंजाब के इलाके खिता पटवार, सियालकोट, नारोवाल, लाहौर, फैसलाबाद, गुजरात, मंडी, बहाउद्दीन, हाफिजाबाद, गुजरांवाला, सरगोधा, मियांवाली, खोशाब, लिया, भक्कर, डीजी खान में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान खिता पटवार, सियालकोट, नारोवाल, लाहौर, गुजरात, मंडी, बहाउद्दीन, गुजरांवाला और मियांवाली के इलाकों में चंद एक मकामात पर मूसलाधार बारिश मुतवक्के है, जबकि सूबे के जनूबी इलाके गर्म और मरतूब रहेंगे। अक्सर इलाकों में आज मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहेगा। व्यूवर्स, आज एतवार के रोज़ सुबह खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर अजला में मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहेगा। ताहम एबटाबाद, मानसेहरा, हरीपुर, कोहिस्तान, बोनीर, दीर, सवात, मालाकंड, सवाबी, पिशावर, नौशहरा, मरदान, कोहाट, करम बनू, वजीरस्तान और डेरा इस्माइल खान समेत बेशतर इलाकों में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान कोहाट, कोहिस्तान, बोनीर, सवात और एबटाबाद समेत मानसेहरा में चंद एक मकामात पर मूसलाधार बारिश भी मुतवक्के है। व्यूवर्स, अगले 24 घंटों के दौरान आज एतवार के रोज़ सुबह बलूचिस्तान के बेशतर अजला में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। ताहम योब, बारखान और मुल्हिका इलाकों में बारिश मुमकिन है। सुबह सिंध के अक्सर इलाके खुश्क रहेंगे। जनूबी अजला में मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहेगा। कराची, बदीन, ठट्ठा और मुल्हिका इलाकों में हल्की बारिश मुमकिन है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी और गिरदनवा के इलाकों में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ वक्फे वक्फे से मूसलाधार बारिशें मुमकिन है। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की अक्सर वादियों में मूसलाधार बारिश की तवक्को है। अपडेट के साथ हाजिर होंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।